भारत में पुणी थे कोरोना संक्रमण बढ़ुवा बेले इन्फ्लुएंजा ए सब वेरिएंट H3N2 भी बढ़िबार लगी फल अधिकांश लोकों ठंडा ज्वर काश देखा मिलूँ तेबे वायरल ठंडा ज्वर शीघ्र मुक्ति पाइबा अबा सुस्थ होगापाई कौन करने को पड़ो डाक्तर परामर्श अनुसार 5टी सरल उपाय अच्छी जहाँ शीघ्र ज्वर ठंडा को भल कर सहायक होता है तेबे जहाँकि रोगी को उपयुक्त विश्राम दरकार जहाद्वारा कि शरीर प्राकृतिक भाव में मरामती और पुनरुद्धार हो पार तेरे असुस्थता जो अनुभव कर विश्राम नेबा द्वारा शरीर सर्वनिम्न जहाँकि रेस्ट मिलता है गोटे शरीर को आवश्यकता अनुसार पानी पीवा दरकार प्रतिदिन 6 ରୁ 7 लिटर पानी पीवा द्वारा शरीर और मांसपेशी जंत्रणा हो न था उषुम पानी रे गाधोइबा द्वारा शरीर मानसिक एवं शारीरिक चाप भी कमी जाए रक्त संचालन बढ़ाइबा सहित अधिक आरामदायक एवं सतेज अनुभव करे थाए तेबे जेमति कि बाष्प निश्वास गार्गलिंग करबा उषुम पानी निश्वास नेले शरीर छाती जनित समस्या दूर होता है उषुम पानी रे गार्गलिंग करबा द्वारा गला भी जहाँकि गोटे गला को आराम मिलता है। तेज उषुम पानी रे जेमति कि आमे आपन को कहतलु गार्गलिंग करबा द्वारा गला को आराम मिलता है सफा सुतुरा रहिबा जदि ठंडा ज्वर होउछि एहा द्वारा अन्य कोनसे भूताणु जेमति आपन को संक्रमित करी न थाए तो ठंडा ज्वर 5टी सरल चिकित्सा रही जेमति आपन देखुथिले रोगी को उपयुक्त विश्राम आवश्यकता रही एथि सहित आम शरीर प्राकृतिक भाव में मरामती और पुनरुद्धार होता है जदि आमे रेस्ट नौचु बा विश्राम करछु असुस्थता समय विश्राम नेबा द्वारा शरीर सर्वनिम्न शक्ति व्यवहार करथाए एवं अधिकरु अधिक पानी पीवा मध्य दरकार आवश्यकता अनुसार सहित जेमति कि उषुम पानी रे गार्गलिंग करबा स्टीम नबा एहा द्वारा मध्य आमको आराम मिलता है।